ये हमारी अंबुजा सीमेंट की बोतल, डॉक्टर इसरार, ये हमारा सामान ऐसा फैला हुआ है। ये देखिए सुप सुप सुप, ये देखिए ये आ गए हम लोग इंटरनेशनल में। बस हमारे जस्ट बाजू में ही दुबई है। पहला श्रीलंका श्रीलंका क्रॉस है, इंटरनेशनल वाटर है। देखो यहाँ कैसा ब्लू वाटर इतना दिख रहा है, इंडिया में इतना ब्लू वाटर नहीं है। भाई